खांसी के लिए बहुत ही गुणकारी है। जैसे ये पका हुआ अमरूद है, ये थोड़ा कम पका हुआ है, तो ये जो थोड़ा कम पका हुआ आधा पका अमरूद है, इसको बीच में से टुकड़े कर लें। टुकड़े कर करके इसमें थोड़ा सा नमक भर दें, सेंधा नमक, थोड़ा सा नमक डालें, डाल करके इसको आग में भून दें। तो यदि हम आग में इसको भून देते हैं तो ये पक जाता है। वो अमरूद को यदि आप चबा चबा करके खाएंगे, यानी बीज को बिना चबाए बाकी अमरूद को चबा करके, तो आप देखेंगे कितनी भी पुरानी खांसी हो, खांसी के लिए बहुत ही गुणकारी है। और भून करके खाया हुआ अमरूद, जिसको भूख नहीं लगती हो, जिसका लीवर डैमेज हो, उसके लिए भी बहुत ही लाभकारी है। और प्रायः गांव देहात में इस प्रयोग को आज भी करते हैं। तो अमरूद को, कच्चे अमरूद को भून करके और उस अमरूद को नमक डाल करके खाने से खांसी के लिए बहुत ही लाभकारी है। तो जिनको भूख नहीं लगती हो, जिनको खांसी की परेशानी हो, तो खांसी के लिए यह बहुत ही गुणकारी है अमरूद को भून करके खाना।